कैसे हो आप लोग? आई हो अच्छे होंगे, स्वस्थ मस्त और अपने काम में व्यस्त होंगे। तो स्वागत है आप सबका मेरी YouTube चैनल और मेरी दुनिया में। तो ये है चिकन और आज है बरसात। 2 दिन से बरसात लगी पड़ी है, तो आज मैं बना रही हूँ चिकन। और ये देखना कितना यमी यमी बढ़िया बढ़िया बन के तैयार हुआ पड़ा है। तो जिसको जिसको खाना है वो हमारे घर आ सकता है। फिर कोई ये मत कहना कि बरसात में चिकन भी नहीं खिलाए। सिर्फ गर्मी में चिकन बनाते हैं, वो बरसात में नहीं बनाते। तो बरसात में बन रहा है, जिसको जिसको खाना है आओ और खा सकते हो हमारे घर चिकन। ठीक है, चावल भी खा सकते हो, रोटी भी खा सकते हो, दोनों बनी हुई है। ठीक है, तो अभी के लिए बाय।